देखूंगा अरे ये दोस्तों, आदमी मुझे चोरी अभी करके खबर भागा, मिली है इसको कि एक कैसे शातिर पकड़ते चोर लास्ट को 50 लाख देखे। रुपए का स्कैम करके अपनी गाड़ी से इसी रास्ते से भाग रहा है दोस्तों। अब मुझे उसको पकड़ना बहुत जरूरी है, नहीं तो मेरी नौकरी भी जा सकती है। और अगर दोस्तों मैंने उस चोर को पकड़ लिया तो इनाम मिलेगा दोस्तों। चलो देखते हैं कि वो चोर पकड़ में आता है या नहीं। अरे दोस्तों, मुझे लगता है कि इसी गाड़ी में वो शातिर चोर 50 लाख का स्कैम करके भाग रहा है। आगे मैं इस चोर के साथ क्या किया, लेकिन वो देखने से पहले मैं आपको एक जादू सिखाता हूँ। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फिर रिमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर 2 सेकंड तक दबाकर रखिए, तो एक ऐसा जादू होगा जिसे अब आप भी कर सकते हैं।